नमस्कार। आज हम आपको सर्दी से बचने के उपाय यानी हाउ टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ फ्रॉम द कोल्ड। अभी सर्दी का सीजन आ गया है और बहुत सर्दी पड़ रही है, टेम्परेचर बहुत डाउन है, इसलिए आपको सर्दी से कैसे बचा जाए। सबसे पहले सर्दी से बचने के लिए आपको जो है प्रोटेक्ट क्लोथिंग आपको यूज करने हैं, यानी गर्म कपड़े जो है निकाल लीजिए, गर्म कपड़े पहन लीजिए। आप जब भी बाहर निकलते हैं सर को ढक के निकलिए, सॉक्स पहन के, जूते पहन के अच्छी तरह से निकलना है। दूसरा, अपना जो है हैव वार्म वाटर। अभी ठंडे पानी की जगह, टेप वाटर की जगह आप जो है गर्म पानी लीजिए, गुनगुना पानी पीजिए। और जो ब्रेवरीज हैं उनसे थोड़ा अवॉइड कीजिए। तीसरा क्या है कि आपको जो है गर्म पानी में अदरक डाल सकते हैं, अदरक एंटी इन्फ्लेमेटरी होता है। हनी डाल सकते हैं अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है, और उसमें जो है थोड़ा सा तुलसी डाल सकते हैं, यानी तुलसी का, अदरक का और हनी का काढ़ा बना के आप पी सकते हैं। शाम के टाइम पे आप जो है हल्दी का दूध, हल्दी में जो है इम्यूनिटी पावर ज़्यादा होती है, आपको खांसी जुकाम बुखार नहीं होने देगा। तो इसलिए शाम के टाइम एक गिलास दूध में आप हल्दी डाल सकते हो, एक चम्मच जो है शहद डाल सकते हो, या गुड़ के साथ ले सकते हो। लेकिन अगर आप मोटे नहीं हैं या आपको डायबिटीज़ नहीं है तभी आपको करना है। देन हैव योगा एक्सरसाइज डेली। आप होम योगा कर सकते हो। बॉडी के लिए जो है आप एक्टिव रखना है, क्योंकि सारा दिन अगर आप मोबाइल देखते रहेंगे, टीवी देखते रहेंगे, या आप लैपटॉप पे काम करते रहेंगे, या बेड पे सोते ही रहेंगे, तो आपको जो है नींद नहीं आएगी रात में। तो इसलिए आपको जो है योगा एक्सरसाइज घर में बैठ के आपको जो है करना है। देन प्राणायाम आप कर सकते हैं। इसके लिए आप जो है एक सेट बना लीजिए, आपका प्राणायाम जो है आप साथ में कर सकते हैं। और घर के अंदर ये जो 5 चीज़ें जरूर रख लेना: हल्दी, अदरक, नींबू, हनी, मुलट्टी और तुलसी। ये जो चीज़ें हैं, ये आपका किचन जो है एक छोटा डिस्पेंसरी है। अपना जो घरेलू इलाज है, सबसे पहले जब भी थोड़ा बहुत खांसी जुकाम हो जाए, खराश हो जाए, नज़ला हो जाए, तो सबसे पहले आपको जो है क्या है कि काढ़ा बना के पीना है। अपना काढ़ा बना लीजिए। काढ़े बनाने का तरीका क्या है? गर्म पानी में अदरक डाल दीजिए, आप तुलसी डाल दीजिए और थोड़ा सा जो है हल्दी डाल दीजिए। आपका आधा काम तो उसी में हो जाता है। अगर आपको जो है ज़्यादा रहे तो आप जो है साल्ट वाटर गार्गलिंग, यानी गुनगुने पानी में, गर्म पानी में नमक डाल के और खूब गरारा कीजिए। इससे आपका जो सूजन है वो आपको कम हो जाएगा। और फिर भी अगर नहीं होता है तो स्टीम इनहेलेशन। आप जो है बर्तन में गर्म पानी कर लीजिए, गर्म पानी करके उसका जब उबलता है, भाप उठती है, उस भाप के ऊपर अपना मुंह रख लीजिए और जो है मुंह से लीजिए और नाक से छोड़िए। और अपना जो है सर पे अपना टॉवल रख सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना है, अगर आपने स्टीम इनहेलेशन 10 मिनट लिया है तो आपको फिर पंखा नहीं चलाना है, बाहर नहीं निकलना है, आपको जो है सोना है। तो सर्दी के अंदर जो है हार्ट अटैक के, ब्रेन स्ट्रोक के चांसेस ज़्यादा होते हैं। अवॉइड स्मोकिंग एंड ड्रिंकिंग एंड फास्ट फूड, ब्रेवरीज, ये सब आपको बचना है। गर्म खाना है, नरम खाना है। कहते हैं कि अगर आप पैर गर्म रखोगे, पेट नरम रखोगे, सर ठंडा रखोगे, तो जो है आपको डॉक्टर के पास जाना नहीं पड़ेगा। पैर गर्म, पेट नरम, सर ठंडा, आए डॉक्टर लगाओ डंडा। यानी डॉक्टर को ना आएगा ना आपको जाने की जरूरत पड़ेगी। इसलिए अपने आप को जो है वार्म रखना है और अपना जो है प्रोटेक्टिव क्लोथिंग के साथ रखना है। योगा और प्राणायाम आपको जो है कैसे सर्दी से बचने में मदद कर सकता है, अब हम आपको ये बताएंगे। सबसे पहले क्या है कि आप अपने योगा मैट पे खड़े हो जाइए और अपने घर के अंदर ही आप जो है अपना योगा मैट, केवल आपको एक योगा मैट की जो है जगह चाहिए, एंड अपने घर में आप जो है योगा कर सकते हैं। कैसे? अपना पहले रनिंग ऑन द स्पॉट, खड़े खड़े अपना दौड़ लगाते रहिए। देन स्ट्रेट जंपिंग एंड हैंड स्विंगिंग। देन फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड। अब 10 मिनट 15 मिनट आप जो है योगिंग करेंगे। देन ट्विस्टिंग। देन फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड। अब जो है जब आपका लगे कि आपका बॉडी वार्म अप हो गया है,
उसके बाद आप जो है फिर योगा शुरू कर दीजिए। तो है ना, दोनों हाथ ऊपर और नीचे। माइंड योर ब्रीथ, श्वासों का ध्यान रखना है। ऊपर जाता है श्वास खींचना है, नीचे जाता है श्वास छोड़ना है। देन अल्टरनेट अप एंड डाउन। देन दोनों हाथ कंधे के ऊपर और स्ट्रेच। देन बैक एंड अप। The rotation, center, up and down, clockwise, change anti-clockwise, then both hand अपना जो है हाथ ऊपर रखे, 4 finger front and up and down, then हाथ ऊपर और नीचे। उसके बाद में आपको जो है डाउनवर्ड डॉग पोजीशन, दोनों हाथ जो है आगे जमीन पे और ऊपर। देन नी ऑन द ग्राउंड एंड शिशुआसन। सेंटर कैट पोज, dog pose, cow pose, and hip up, chin down, Ashtanga Pranam, then Bhujangasana. Back, Shishwasana. Center, cat pose, cow pose, Ashtanga Pranam. भुजंगासन, शिशुआसन। आप इसको जो है डाउन डॉग पोजीशन भी कर सकते हैं। देन प्लैंक, अष्टांग प्रणाम एंड भुजंगासन। ये 3 आसन हैं, आप जो है करेंगे, बॉडी वार्म हो जाएगा और आपको जो है पूरा जो है एक्सरसाइज होगा। हार्ट अटैक की चांस नहीं रहेंगे। 10 बार, 20 बार, 30 बार, 50 बार आप जो है बॉडी वार्म अप कर लिया। उसके बाद आप बैठ जाइए और बैठने के बाद अपना जो प्राणायाम कीजिए। प्राणायाम करने के लिए सबसे पहले आप जो है करेंगे डीप ब्रीथिंग, इनहेल डीपली, एक्सहेल कंप्लीटली। उसके बाद आप कर सकते हैं कपालभाति। अनुलोम विलोम, close your right nostril, inhale from the left, exhale from the right, inhale from the right, exhale from the left। तो आप लेफ्ट से लेंगे और राइट से छोड़ देंगे, फिर राइट से लेंगे और लेफ्ट से छोड़ देंगे। ये आपका जो है आपका, आप जो है ये कर सकते हैं। उसके बाद आप जो है करेंगे डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइज के बाद में आप ऊंचाई। ऊंचाई कैसे? ऐसे अपना गले को रगड़ते हुए सांस लेना है, ऐसे। नाक से छोड़ देना। फिर से गले से रगड़ते हुए सांस लेना है। इनहेल वाइल स्टाइटनिंग द थ्रोट। और नाक से छोड़ देना। ये उज्जयी प्राणायाम जो है, आपको टॉन्सिलाइटिस है, गले में हॉर्सनेस है, आपका खराश है, उसके लिए बहुत बढ़िया है।
एंड उसके बाद आप करेंगे भ्रामरी। भ्रामरी आप सन्मुखी मुद्रा में कर सकते हैं और सुखासन में भी कर सकते हैं। उसके बाद उद्गीत ओम चैंटिंग Then meditation, keep your body straight, and ज्ञान मुद्रा, कमर सीधी, गर्दन सीधी, आंखें कोमलता से बंद और श्वास सुमन कीजिए। योर ब्रीथ, हाथों को रख देंगे, अपने आंखों में लगाएंगे और हाथ खोल देंगे। तो ये मैंने आपको जो है कोल्ड से बचने के लिए घर के अंदर जो है बैठ के आप योगा करेंगे, बॉडी को हाइड्रेट रखेंगे, आप जो है बैलेंस डाइट लेंगे और आप जो है हल्दी, अदरक, मुलायटी और हनी का इस्तेमाल करते हुए अपना शाम को गरम गरम दूध पिएंगे तो आपको कभी भी जो है कोल्ड का बैड इफेक्ट नहीं होगा, कभी सर्दी नहीं होगी, जुकाम नहीं होगा, बुखार नहीं होगा। हाँ, ध्यान रखें अगर आपको कभी चेस्ट में पेन है, व्हेन टू मीट योर डॉक्टर, डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए? अगर आपको लगे, बच्चे की खासकर अगर पसलियाँ चलने लगें, बुखार आ जाए तो आपको जो है ज़रूर डॉक्टर के पास जाना चाहिए, या सांस लेने में तकलीफ हो जाए, या चेस्ट पेन हो जाए, या आपको जो है ब्रीथिंग डिस्टर्बेंस हो जाए तो आपको जो है डॉक्टर के पास जरूर जाना है। फीवर यानी बुखार, रेजिंग टेम्परेचर और डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग और चेस्ट पेन और गिडीनेस, डिजीनेस, अगर आपको ये सारे सिम्टम आ रहे हैं तो अपने डॉक्टर के पास ज़रूर चला जाना चाहिए। जब तक आपको जो है हल्का फुल्का खांसी है, जुकाम है, खराश है, तब तक आप ये घरेलू नुस्खे आजमा सकते हैं, लेकिन जैसे ही लगे कि तबीयत डाउन हो रही है अपने डॉक्टर के पास जाना बिल्कुल ना भूलें। ओम